गुड इवनिंग एवरीवन, आज करते हैं ऊजेनेसिस। ऊजेनेसिस इज अ प्रोसेस ऑफ फॉर्मेशन ऑफ अ हैप्लॉइड गैमेट फ्रॉम अ डिप्लॉइड जर्म सेल, राइट। हियर द जर्म सेल इज नोन एज ऊगोनिया एंड हियर द गैमेट हैप्लॉइड गैमेट इज नोन एज ओवम, राइट। Ovum is haploid and this is diploid. So again we can say that oogenesis is a process of formation of a haploid ovum from a diploid oogonia by undergoing various processes, right. Now where does oogenesis occur? What is the site? It occurs in ovary, right. Agar ovary ka LS longitudinal section le, just see, it will look something like this, ठीक है। ओवरी अगर आप देखा जाए तो बेसिकली यू नो ये जो लाइनिंग है ना, राइट, दिस लाइनिंग इज नोन एज जर्मिनल एपिथीलियम। और ये जर्मिनल एपिथीलियम ने क्या इनक्लोज कर रखा है इधर पूरा सेंटर में, दिस इज अ कनेक्टिव टिश्यू विच वी कॉल एज स्ट्रोमा, राइट। अब आप ये देखोगे कि this germinal epithelium is enclosing the stroma, right. और germinal epithelium के ऊपर भी if you see there is a layer of flattened cells known as visceral peritoneum, right. Now here you see, right. Now again in the center of the ovary there are certain rounded structure which are the different stages of ovum. This central area is known as medulla, and this peripheral area which comprises of germinal epithelium is known as cortex, right. Then apart from medulla and cortex, in the stroma you find blood vessels also, then there are lymphatic vessels also, there is nerve fiber also, some smooth muscles are also found in the center of the ovary, right. Now this is the structure of ovary, you can say LS of ovary. Agar hum oogenesis dekhen to oogenesis again it comprises of three stages. Spermatogenesis mein three stages thi na, pehli stage thi proliferative phase, next stage was growth stage, and third stage was maturation stage. Same way oogenesis mein bhi yahi teenon stages hai, except that second stage mein we call it as growth and differentiation, right. Another difference is that jab spermatozoa form hota tab meiosis already ho chuka hota hai, whereas oogenesis में जो है meiosis जो है fertilization के बाद ही complete होता है, right. Now we come to the first stage, that is proliferative stage. Proliferative stage, as the name indicate, that means it is the multiplicative stage. इसमें क्या होता है कि ये जो अभी हमने बताया germinal epithelial layer है, यहाँ पर cuboidal cells हैं. Some of the cells of this epithelium, they are little, larger. And one of these larger cells, it starts multiplying. It starts undergoing, mitosis, and it keeps on producing, adding cells. These cells are known as oogonia. But initially, jo hai germinal epithelium se jo oogonia is tarah hai, ek tarah se cord banata hai. This cord is known as egg tube of Fluger. बाद में यही सेल्स जो हैं राउंडेड सेल्स एक इकट्ठा मास बना लेते हैं विच वी कॉल एज एग नेस्ट, एंड येट दिस ओगोनिया इट कीप्स ऑन डिवाइडिंग एडिंग ऑन मोर एंड मोर सेल्स अराउंड दिस एग नेस्ट, एंड दिस यू कैन से एग्रीगेशन ऑफ राउंडेड बॉडीज इज नोन एज follicles, or you can
egg follicles, or you can say this group of oogonia is known as follicles, right? Now, these oogonia, gonium, they keep on multiplying, adding more and more cells, adding to the growth of the ovary, right? This was proliferative stage. Second stage, here also I'll just show you in the diagram. ये देखो ये एपिथील जर्मिनल एपिथीलियम है और ये देखो दिस इज एग ट्यूब कैन यू सी एंड नाउ इट इज़ बीन कन्वर्टेड इन टू एग नेस्ट राइट आफ्टर दैट दिस वॉज अबाउट प्रोलिफरेटिव स्टेज सेकेंड स्टेज इज ग्रोथ स्टेज राइट और यू कैन से इट इज फेज ऑफ ग्रोथ एंड डिफरेंशिएशन अब क्या होता है कि इस ग्रुप ऑफ सेल्स में अभी तक तो ये ग्रुप ऑफ सेल्स है वन ऑफ द सेल इट स्टार्ट्स एनलार्जिंग एज कंपेयर टू अदर सेल्स लाइक दिस दिस एनलार्ज सेल द सेल विच इज गॉट यू नो एक्यूमुलेटेड मोर अमाउंट साइटोप्लाज्म दिस इज नोन एज प्राइमरी ओसाइट और बाकी के जो फॉलिकल सेल्स है वो भी अपने आप को इसके चारों तरफ अरेंज कर लेते हैं और ऑलमोस्ट यू नो अब दे हैव लॉस्ट द कैपेसिटी टू बी टू यू नो बिकम प्राइमरी ओसाइट इन सो दीज फॉलिकल सेल्स नाउ वी कॉल देम एज फॉलिक्यूलर एपिथीलियम राइट सो ड्यूरिंग ग्रोथ स्टेज प्राइमरी ओसाइट अलॉन्ग विद द फॉलिकुलर एपिथीलियम is formed this is known as ovarian follicle aage samjhe yani ki initially jo hai growth stage mein ovarian follicle ki formation hoti hai ab kya hota hai ki slowly ye jo I'll just draw it with blue color this primary oocyte what it does this is primary oocyte and these are you can say follicular cells or follicular epithelium ये primary oocyte अपने आप को थोड़ा सा follicular epithelium से separate कर लेता है एक बीच में इनके space बन जाती है right now what happens is that कि oocyte जो है ना अपने चारों तरफ oocyte it starts secreting you know sulfated glycoproteins primary oocyte it starts sulfated glycoproteins which later on forms a layer around them which we call as zona pellucida right then side by side if you see कि ये जो ओवेरियन फॉलिकल है ना ये भी अपने आप अपने चारों तरफ एक यू कैन से कनेक्टिव टिश्यू लेयर की फॉर्मेशन कर लेता है विच वी कॉल एज बेसल लेमिना जिससे कि ये रेस्ट ऑफ द स्ट्रोमा से सेपरेटेड हो जाता है ये देखो कैन यू सी दिस इज द ग्रोइंग फॉलिकल राइट ये देखो ओसाइट सेंट्रल में ग्रो कर रहा है सराउंडेड बाई follicle cells now if you see ye jo growth hai iski primary oocyte ki ye jab ye kab shuru hoti hai jab animal sexual maturity attain kar leta hai theek hai now if you see this process process of growth is a very long process theek hai जैसे इफ़ यू सी कि जब ह्यूमन में फीमेल फीटस 3 months का होता है ना तब जो है ऊगोनिया जो है ऐड होना शुरू होते हैं ठीक है और बाय द टाइम बाय द बर्थ ऑफ द यू नो फीमेल बेबी यू कैन से देर आर अराउंड 4 lakh ऊगोनिया इन बोथ द ओवरीज और ये प्रोसेस कब तक कंटिन्यू रहता है इफ़ यू सी this process it continues till from 13 to 45 years of age same way amphibians mein frogs mein ye process jo hai wo 3 years ka hota hai
तो ऊगोनिया जो है, ऊगोनिया प्राइमरी ऊसाइट में जब कन्वर्ट होता है तो इट इज़ दिस प्रोसेस इज ऑफ वेरी लॉन्ग ड्यूरेशन एंड डिपेंड फ्रॉम एनिमल टू एनिमल द टाइम पीरियड, राइट. नाउ व्हाट हैपेंस इज, ये देखो ये जो है जोना पैल्यूसिडा है, राइट, एंड दीज आर द फॉलिकुलर सेल्स. अब ऊसाइट, ऊसाइट और फॉलिकल सेल्स के बीच में क्या है, जोना पैल्यूसिडा, राइट. नाउ दिस ऊसाइट इट स्टार्ट्स गिविंग आउट स्मॉल माइक्रोविलाई एंड दिस फॉलिकल, यहाँ पे फॉलिकुलर सेल्स हैं, दिस फॉलिकुलर सेल्स they also you know start giving out long you know cytoplasmic you know you can say branches like this, right. Now these cytoplasmic processes, long cytoplasmic process, they almost get in touch with this small you know villi like projections given from oocyte. So what happens is that, say like this, they almost touch each other and this point of contact is either known as gap junction or you can say desmosome. Or in gap junction or desmosomes ke through, they supply what nutrition to the growing oocyte. Theek hai, follicle cells ka kaam hi kya hai, they provide you can say protection and nourishment to the growing oocyte, right. अब यू नो फर्टिलाइजेशन के बाद क्या है, ये माइक्रोविलाई जो है ये डिसअपीयर हो जाती है, पर जोला पेल्यूसिडा फिर भी परसिस्ट करता है. नाउ व्हाट हैपेंस इज दैट ड्यूरिंग अ ग्रोथ पीरियड, ये जो फॉलिकल सेल्स हैं, कैन यू सी कितना बड़ा लेयर है, ये एक फ्लूइड रिलीज करते हैं. दिस फ्लूइड इज नोन एज फॉलिकुलर फ्लूइड. फॉलिकुलर फ्लूइड का जो दूसरा नाम है वो है लिकर फॉलिकुलर, लिकर फॉलिकुलर. नाउ यू सी दैट वो जब फ्लूइड रिलीज करते हैं तो वो सारा फ्लूइड एक जगह इकट्ठा हो जाता है इस तरह, उसको बोलते हैं एंट्रम. और ये एंट्रम देखो धीरे धीरे जो ग्रो करता है दोनों तरफ, कैन यू सी, ये देखो कितना ग्रो कर गया, ऑलमोस्ट जो है ऑब्लिट्रेट करने ही वाला होता है. बट फिर भी जो ग्रोइंग ऊसाइट है फॉलिकुल सेल से जो है एक तरह से यू कैन से डिस्क से जुड़ा हुआ है, विच इज़ नोन एज जर्म हिल, राइट. और and if this you can say that still some of the cells, kuch follicle cells phir bhi attached hain growing oocyte se, jisko kehte hain discus rolligeris. theek hai, to ye jo germ hill hai ek tarah se ye yahan pe stalk ka kaam kar raha hai. Stalk means a point of attachment hai wherein the growing oocyte is still surrounded by discus rolligeris, separated from the rest of the oocytes by this antrum. ठीक है, now after that if you see, अब जो है क्या होता है कि ये जो oocyte है it is still growing. When it is growing, changes occur in nucleus as well as cytoplasm. This is nucleus. So, अब इस स्टेज में हम देखेंगे ग्रोथ स्टेज में ही कि क्या क्या चेंजेस होते हैं. पहले हम देखते हैं न्यूक्लियस. ये देखो डायग्राम में भी दिख रहा है कि ये जो न्यूक्लियस है, इफ़ यू सी दैट द न्यूक्लियस इज एनलार्जिंग, यू सी, और ये देखो और भी ये न्यूक्लियस जो है वो एनलार्ज कर रहा है. ठीक है, ये न्यूक्लियस एनलार्ज क्यों करता है, because of the increase in the amount of nucleoplasm. Even इस stage पर nucleus के size बड़े size होने के कारण इस stage पर nucleus को germinal vesicle भी कहा जाता है. Right? So when the nucleus of the primary oocyte it becomes very large due to increase in nucleoplasm, it is known as germinal vesicle. ठीक है, होता क्या है कि देखो क्रोमोसोम्स होते हैं ना, क्रोमोसोम में एक एरिया होता है जिसको कहते हैं NOR,
nucleolar organizing region. और ये NOR जो है इट गिव राइज टू न्यूक्लियोलस. ठीक है, और न्यूक्लियोलस जो है किस लिए क्या फंक्शन है, न्यूक्लियोलस जो है जो राइबोसोमल RNA है, इफ यू सी न्यूक्लियो RNA प्रोड्यूस करता है. ठीक है, तो यूल इस स्टेज पे न्यूक्लियस का साइज जो है वो बड़ा किस लिए दिखाई देता है, क्योंकि जितने भी न्यूक्लियोलाई होते हैं उनका जो नंबर है वो बढ़ जाता है. ठीक है, दैट मीन्स राइबोसोमल RNA का भी प्रोडक्शन जो है एक तरह से बढ़ जाता है, और यू कैन से राइबोसोमल DNA जो कि न्यूक्लियोलस में प्रेजेंट है वो जो है कंटिन्यूसली राइबोसोमल RNA प्रोड्यूस करना शुरू कर देता है. ठीक है, अनदर चेंज विच अकर्स इन विच रिजल्ट्स इन द यू नो इंक्रीज इन द साइज ऑफ द न्यूक्लियस इज दैट जो कुछ क्रोमोसोम्स होते हैं दे फॉर्म लैम्ब्रश क्रोमोसोम्स. लैम्ब्रश कौन, देखो लैम्ब वो इस तरह से जैसे लैम्प बोल रहे ये इस तरह से वो दिखता है जैसे लैम्प की ब्रश, ये ब्रश लाइक स्ट्रक्चर दिखता है. व्हाट हैपेंस इज क्योंकि इस स्टेज पर व्हेन द ओसाइट इज ग्रोइंग जो है प्रोटीन का प्रोडक्शन बढ़ जाता है. प्रोटीन प्रोडक्शन बढ़ने के लिए mRNA सिंथेसिस बढ़ जाता है, देन tRNA सिंथेसिस बढ़ जाता है. तो इसीलिए कुछ जीन्स जो कंटिन्यूसली ओपन करते रहते हैं और ट्रांसक्रिप्शन जो है वो होता रहता है एज अ रिजल्ट ऑफ विच, यानी कि न्यूक्लियस जो है कॉम्पैक्ट हो ही नहीं पाता, जीन जो है अनफोल्ड हो ही नहीं पाता, वो कीप सॉरी फोल्ड नहीं हो पाता, इट कीप्स ऑन अनफोल्डिंग गिविंग प्रेजेंस लाइक दिस. मैं आपको डायग्राम दिखाऊँ, ये देखो ये दोनों होमोलोग क्रोमोसोम्स है, ये देखो ये जो लूप है इस लूप में अगर आप देखोगे कि दोनों तरफ इस तरह से कंटिन्यूसली जो है ये देखो ये एनलार्ज भी किया हुआ है, ये सेंट्रल एक्सिस और ये साइड लूप्स है, और ये जो लैम्प को साफ करने वाली ब्रश नहीं होती इसीलिए इसको नाम दिया है लैम्प ब्रश क्रोमोसोम, यानी कि लैम्प ब्रश क्रोमोसोम्स की फॉर्मेशन होती है इन द ग्रोथ स्टेज ऑफ द प्राइमरी ओसाइट. हालांकि लैम्प ब्रश क्रोमोसोम इतने प्रोमिनेंट जैसे मैमल्स में है इतने प्रोमिनेंट नहीं है, बट कुछ एनिमल्स में लैम्प ब्रश क्रोमोसोम्स काफ़ी एविडेंट होते हैं. दिस वाज अबाउट न्यूक्लियस. नाउ वी कम टू साइटोप्लाज्म. अब साइटोप्लाज्म में क्या क्या चेंजेस आते हैं, साइटोप्लाज्म में आपके पास ऑलमोस्ट जो सारी ऑर्गेनल्स होती हैं जैसे कि एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम है, राइबोसोम्स है, माइटोकॉन्ड्रिया है, गॉल्गी बॉडी है, ये सारे जो है ना मतलब देयर नंबर इंक्रीजेस एज वेल एज यू कैन से एक्टिविटी ऑल्सो इन दीज सेल ऑर्गेनल्स इंक्रीज, इट रीचेस टू अ वेरी हाई लेवल. ठीक है, होता क्या है कि गॉल्गी एपरेटस गॉल्गी बॉडीज दे स्टार्ट प्रोड्यूसिंग कॉर्टिकल ग्रैन्यूल्स, और इन कॉर्टिकल ग्रैन्यूल्स में क्या होता है म्यूकोपॉलीसेकेराइड एंड प्रोटीन्स होते हैं जो कि बाद में ना फर्टिलाइजेशन मेम्ब्रेन बनाने में हेल्प करते हैं. ये कॉर्टिकल ग्रैन्यूल्स क्या होगा कि जैसे ये न्यूक्लियस है और ये साइटोप्लाज्म है, ये न्यूक्लियस है, साइटोप्लाज्म की पेरिफेरी की तरफ ये कॉर्टिकल ग्रैन्यूल्स जो हैं वो शिफ्ट कर जाते हैं और यहाँ पे ना जेल लाइक साइटोप्लाज्म हो जाता है, जबकि अंदर वाला जो साइटोप्लाज्म वो लिक्विड ही है. तो जो जेल लाइक साइटोप्लाज्म है वहाँ पर उसको हम एक्टोप्लाज्म बोलेंगे, और अंदर की तरफ दिस एरिया वेयर द साइटोप्लाज्म इज मोर लिक्विड इन नेचर उसको कहेंगे एंडोप्लाज्म. ठीक है, तो ये जेल लाइक जेल लाइक साइटोप्लाज्म क्यों हो जाता है, बिकॉज ऑफ द एडिशन ऑफ कॉर्टिकल ग्रैन्यूल्स इन द पेरीफ्री. और कॉर्टिकल ग्रैन्यूल्स कौन प्रोड्यूस करता है, गॉल्गी बॉडीज. राइट, नाउ इफ यू सी दैट यस देखो साइटोप्लाज्म में जो है माइटोकॉन्ड्रिया हैज गॉट इट्स ओन DNA. राइट, दिस DNA हेल्प्स इन रेप्लिकेशन, DNA इट रेप्लिकेट्स ऑन इट्स ओन. राइट, नाउ अगर हम रेशियो देखें माइटोकॉन्ड्रियल DNA और न्यूक्लियर DNA का तो वो 1:100 होता है, यानी कि ये माइटोकॉन्ड्रियल DNA और ये न्यूक्लियर DNA इन नॉर्मल कंडीशंस.
बट ग्रोथ ओजेनेसिस के दौरान वो कई बार 1:1 भी होता है, यानी कि माइटोकॉन्ड्रियल डीएनए भी उतना ही होता है जितना न्यूक्लियर डीएनए, राइट। बट व्हेन अब इस स्टेज पर, यानी कि प्राइमरी स्पर्मेटोसाइट की स्टेज पर, जब साइटोप्लाज्म का साइज इंक्रीज हो रहा है, स्टोरेज ऑफ फूड बढ़ रहा है, ये रेशियो जो है वो 100:1 भी हो जाता है, बिकॉज एनर्जी कंजम्पशन बढ़ जाता है, मोर एंड मोर एनर्जी इज रिक्वायर्ड। सो इन दिस स्टेज इफ यू सी द रेशियो हैज रिवर्स्ड, राइट। नाउ हेयर इफ यू सी, दिस इज द केस ऑफ यू नो टोड में, इस तरह जो है इतने रेशियो में चेंजेस देखी गई। अब नाउ इफ यू सी एट दिस स्टेज जो साइटोप्लाज्म है, अब वो दैट इज रिच इन RNA, दैट इज रिच इन ATP, इट इज गॉट एम्पल एंजाइम्स, इंटेंसिव प्रोटीन सिंथेसिस चल रहा है साइटोप्लाज्म में, ठीक है, और लिपिड्स हैं, पॉलीसेकेराइड्स हैं, दे आर ऑल्सो बींग प्रोड्यूस्ड। नाउ इस स्टेज पर आप देखोगे जितने भी प्रोटीन और लिपिड है वो मेम्ब्रेन बाउंड स्ट्रक्चर्स, जिसको कहते हैं योक बॉडीज या योक प्लेटलेट्स, उनमें जो है स्टोर्ड होते हैं। नाउ वाइटोलोजेनेसिस इज द प्रोसेस बाई विच द योक इज प्रोड्यूस्ड, ये हम एक सेपरेट टॉपिक लेंगे, राइट। सो यू सी दैट नाउ द साइटोप्लाज्म इज रिच इन ऑल द मटेरियल। सो ये एक्चुअली होता है क्या है कि अब क्या है, जैसे ये स्पर्मेटोसाइट है, इफ़ यू सी मेजर पोर्शन ऑफ द साइटोप्लाज्म ऑफ द स्पर्मेटोसाइट इज नाउ कंसिस्टिंग ऑफ स्टोर्ड फूड, ये सारा स्टोर्ड फूड है। अब ये जो ऊपर केवल डिस्क लाइक एरिया ना, केवल साइटोप्लाज्म जो है वहीं पर है, बाकी पोर्शन जो है ऑलमोस्ट जो स्टोर्ड फूड से भरा हुआ है, तो जो ग्रोइंग जो न्यूक्लियस है ना वो एक तरह से एक्सेंट्रिक हो जाता है, यानी कि वो एक तरफ खिसक जाता है जहाँ पे बहुत ही कम साइटोप्लाज्म बचा है, बाकी जगह जो है स्टोर्ड फूड मटेरियल जो है उस साइड ने स्टोर कर लिया है, करेक्ट। नाउ दिस वॉज अबाउट यू कैन से ग्रोथ एंड मैच्योरेशन, सॉरी ग्रोथ एंड डिफ्रेंसिएशन। नाउ वी कम टू द थर्ड स्टेज, that is maturation phase. Okay, now अब एक जो oocyte है वो fully grown है, और fully grown oocyte will now undergo meiosis, ठीक है। जैसे कि अभी हमने बताया था, जब जो growth and differentiation stage थी, जिस जब हमने से primary ऊसाइट नाम दिया था, वो जो है मियोसिस का प्रोफेज 1 था, राइट। नाउ अब जो है मियोसिस 1 कंप्लीट होगा, यानी कि मियोसिस 1 में क्या होगा कि क्रोमोसोम नंबर्स विल बी रिड्यूस टू हाफ, यानी कि यहाँ पर जो है क्रॉसिंग ओवर भी होगी और रैंडम जो है क्रोमोसोम्स भी एक्सचेंज होंगे, जो एज सच थ्रू ना सेट वो होता है, यानी कि यू कैन से न्यू सेट ऑफ जीन और यू कैन से वेरिएशन जो है वो मियोसिस 1 के दौरान होती है, राइट। मैं आपको दिखाती हूँ, ये देखो, राइट। अब आप देखो ये एक्सेंट्रिक न्यूक्लियस है, ब्रेस्ट यहाँ पे क्या पूरा साइट योक एंड अदर फूड मटेरियल इज लोकेटेड। नाउ जब मियोसिस 1 होगा, आफ्टर दिस एज अ रिजल्ट ऑफ मियोसिस 1 2 डॉटर सेल्स विल बी फॉर्म्ड, क्योंकि दिस होल फूड मटेरियल कैन नॉट बी डिवाइडेड, सो अनइक्वल डिवीजन होता है, 2 डॉटर सेल्स, एक बहुत ही छोटी डॉटर सेल्स विच ऑलमोस्ट डजेंट हैव फूड मटेरियल, साइटोप्लाज्म बहुत ही कम है, एंड अनदर इज द लार्ज वन विच हैज गॉट लॉट ऑफ रिजर्व फूड मटेरियल। तो इस स्मॉल डॉटर को बोलेंगे पोलर बॉडी, राइट। एंड दिस इज यू कैन से दैट दिस पर्टिकुलर बॉडी इज नोन एज सेकेंडरी ऊसाइट, राइट। इसको पोलर बॉडी या पोलोसाइट भी बोलते हैं, करेक्ट। नाउ अनइक्वल डिविजन हो गया, सारा जो रिजर्व फूड मटीरियल सेकेंडरी ऊसाइट के साथ रह गया, पोलोसाइट हैज गॉट नथिंग। नाउ इफ यू सी दिस अगेन अंडरगोज
यू नो मियोसिस टू, मियोसिस टू जो है इक्वेशनल डिवीजन है, ये आप देखो इसका भी मियोसिस, इट दिस इज ऑल्सो अंडरगोइंग नेक्स्ट डिवीजन, दिस इज ऑल्सो अंडरगोइंग नेक्स्ट डिवीजन, एज अ रिजल्ट ऑफ विच यू सी थ्री पोलर बॉडीज आर फॉर्म्ड. नाउ दिस सेकेंडरी ऊसाइट इज नोन एज ऊटिट. Ooted, it is ooted, you can call it as, you know, you can mature ovum, right, wherein it has resulted in the formation of three polocytes, or jo ki almost non-functional hai, which are used up by the body or disintegrated by the body. Correct. Ye sari dekha jaye to four haploid bodies hain, but out of which only one haploid cell which is ooted, or now we call them mature, only this is used for, this is being used, this take parts in fertilization to form a zygote. Theek, yahan par nucleus ko bhi hum, now we call this nucleus as pronucleus. Correct. Now after that, after formation of mature ovum, a thin membrane is formed around the ovum. I'll just draw with another color. Thin membrane is formed around them, known as vitelline membrane. ठीक है, एक और चीज़ मैं एक बताती हूँ, जैसे मियोसिस तुम्हें पता है कि मियोसिस वन एंड मियोसिस टू होता है. मियोसिस वन में कौन कौन से, प्रोफेज वन, मैटाफेज वन, एनाफेज वन, टीलोफेज वन. सेम वे यहाँ पर भी प्रोफेज टू, मेटाफेज टू, एनाफेज टू एंड टीलोफेज टू. ठीक है, अब जब सेकेंडरी ऊसाइट किस स्टेज पर फॉर्म होती है, प्रोफेज वन स्टेज पर. ठीक है, ओव्यूलेशन के टाइम जो है कौन सी स्टेज, ओव्यूलेशन के टाइम जो है मियोसिस वन इज रिज्यूम्ड, और जो है ओव्यूलेशन से लेकर इफ़ यू सी फर्टिलाइजेशन तक अगर आप देखोगे तो ये वाली स्टेज जो है ओव्यूलेशन के टाइम होती है, और ये जो मेटाफेज टू स्टेज और बाकी की यू कैन से स्टेजेस जो है दे अकर ड्यूरिंग फर्टिलाइजेशन. तो अब आप देखो जो है मियोसिस जो है बाद में कंप्लीट हो रहा है, पहले डिफरेंशिएशन हो रहा है, जबकि स्पर्मेटोजेनेसिस में पहले डिफरेंशिएशन होता है और बाद में, पहले मियोसिस होता है और बाद में डिफरेंशिएशन. यहाँ पर पहले डिफरेंशिएशन और बाद में मियोसिस कंप्लीट हो रहा है, किस में, ऊजेनेसिस में. एक बार फिर से अगर कन्फ्यूजन है, ऊजेनेसिस में क्या होगा, डिफरेंशिएशन पहले, यानी कि जो स्ट्रक्चर है वो ओवम, जो फॉर्मेशन ऑफ गैमेट है वो पहले हो रहा है, और बाद में क्या हो रहा है, मियोसिस. जबकि स्पर्मेटोजेनेसिस में क्या होगा कि मियोसिस पहले होता है, उसके बाद वो डिफरेंशिएट करता है ना, साइटोप्लाज्म लूज करता है, कॉम्पैक्ट होता है, न्यूक्लियस डिफरेंशिएशन. तो ये जो है इसमें यू नो चेंज. ठीक है, यस. नाउ अगर आप आज हमने जो भी किया है उसका एक जिस्ट देखें, यू विल फाइंड कि ऊजेनेसिस जो है थ्री स्टेजेस है, जैसे कि हम बता ही चुके हैं. फर्स्ट वन इज़ प्रोलीफरेटिव. प्रोलीफरेटिव में क्या हुआ था, मल्टीप्लिकेशन हुआ था ऊगोनिया का टू फॉर्म, यू कैन से दैट इट रिजल्टेड इन द फॉर्मेशन ऑफ फॉलिकल सेल्स, ये हुआ था, राइट. सेकेंड स्टेज थी ग्रोथ एंड डिफरेंशिएशन. ग्रोथ एंड डिफरेंशिएशन में क्या हुआ था, फॉर्मेशन ऑफ ओवेरियन फॉलिकल. ठीक है, प्राइमरी ओसाइट की फॉर्मेशन हुई थी. ठीक है, और प्लस न्यूक्लियस और साइटोप्लाज्म में जो है वो चेंजेस आए थे. थर्ड स्टेज जो है मैच्योरेशन स्टेज है, उसमें क्या हुआ था कि जो मियोसिस की डिफरेंट स्टेजेस हैं वो हमने देखा, किस तरह से तीन पोलोसाइट बनते हैं, राइट, एंड एक जो है ऊटिड बनता है, और यू कैन से द मैच्योर ओवम विच इज़ रेडी फॉर फर्टिलाइजेशन. करेक्ट. दिस इज़ ऑल फॉर टुडे. थैंक यू वेरी मच.